मखा पुश्तैनी धंधा है यो हमारा, कोई जी हजूरी नहीं। भैंस रखना शौक है मेरा, कोई मजबूरी नहीं। राम राम जी सारे ने। अपना लक्की भी थोड़ा थोड़ा चरण लग गया था भाई, देखो ये तो यू खड़िया है, बाकी चरण लग गया ये थोड़ा थोड़ा सा। 28 तारीख ने 1 महीने का हो जाएगा, महीना का होया को नहीं है वैसे यो। बाकी अपने टाइम हो रहा है इस टाइम 5 बजे का। बाकी अपनी सारी आराम तक चरण लाग रही है। जो नई लेके आए थे कट्टी, इनके गला में बंध रही थी बेल, तो आज संडे था, संडे का फायदा उठाते हुए अपन ने यो काम किया, इनका गला में भी डाल दिया रस्सा। बाकी नीचे बेल मिलेगी सारी यहाँ और ऊपर मिलेगा अपने गला में रस्सा, ताकि ये बेल चुभ जावा कई बार। तो फिर एक और काम की चीज़ आपने बताऊं मैं आज, हमारी भैंसा में रहा आई फ्लू। ये एक संक्रामक रोग हुआ, एक दूसरे से फैल जे। पहले मैंने इतना गौर सा कौन कराया था, 2 जो नई आई थी उनका थोड़ी थोड़ा सा था, 1.5 सी आया कर दी, थोड़ा मोटा पानी आया करता आँख में। ये आगे तक बढ़ने लग गया, तीसरी में पहुंच गया तो इसको हो गया ज़्यादा। रेड हो जाए जमा लाल हो जाए आँख, और इसमें 1.5 सी आँख पानी पड़ने लग जाए, ये देखते भी हो गया आप। तो इसका इलाज यो है, पानी नमक पानी का घोल बनाया और आँख में सिरिंज भर के मार दिया। दिन में 2-3 बार कर दो, या फिर आपने दो कोई भी आई ड्रॉप पड़ी हो वो सिरिंज में भर के मार दो, 2-3 दिन में ठीक हो जाए। वैसे जल्दी हो जाए ठीक तो यो, फिर गोर कम कराया तो आगे तक बढ़ गया। फिर भाई जो सिटी है ये मैंने बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है। मक्की की तो अपन मोल भी मिल जावे, ये मोल को मिलती। तो मेरी एक बहन का तहे दिल से धन्यवाद, जो मैंने हर साल ये जो बाजरा की सिटी है खिलावा है। मेरी माँ की कमी पूरी हो जावे, मेरी माँ मेरे खातर ले आया करती और भून के मैंने खिलाया करती। तो वह मेरी बड़ी बहन है, तो मैं उस बहन का तहे दिल से धन्यवाद करूँ बार बार। उसके खेत में कौन लाग रही, फिर भी वह कहीं ना कहीं से मेरे तक ले आके ज़रूर दिया कर है हर साल। फिर आप इसने भून के ना थाली में निकाल लेंगे, इसने इस तरह फूल सा करके ना इसके गले निकल जाए। फिर कई तो इसमें चीनी मिला के खाया करें, मैं तो यूँ खाया करूँ, बहुत अच्छी लगा करे। फिर आज ये लड़कियां आई थी सारी दूध लेने बारी बारी से। थैंक यू आज के लिए इतना।